अस्सलाम वालेकुम भाई, और उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। तो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बहुत ही मज़ेदार ट्राले वाली गेम्स। तो अब मैं ट्राले को लेकर जाने वाला हूँ। तो आप चेक कर सकते हो किस तरह, यानी कि किस तरह मुश्किल से इसको बड़े वाले ट्राले को लेकर हमने जाना है। तो आप चेक कर सकते हो। तो नो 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 नो, सीधा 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 हो जा, चल यार सीधा हो जा, चल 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 चल। ये भी कलेक्ट करना है। चल अभी इसकी स्पीड बढ़ाते हैं थोड़ी सी। तो और चलते हैं आगे की तरफ। तो ये भी हमने सब क्लिक कर लेना है। और अब मुड़ जा, चल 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 चल, गाड़ी भी बचानी है, गाड़ी भी बचानी है। चल चल चल, ऊपर चढ़ गया। चल नीचे नीचे नीचे, चल सीधा हो जा, सीधा सीधा। चल चल, फिर मुड़ना है यार, चल चल चल। वो लग गया यार। अब पीछे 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 मुड़, पीछे आगे, पीछे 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 पीछे, चल पीछे पीछे। चल अब आगे चल चल। अब फिर पीछे मुड़ना पड़ेगा यार, चल पीछे। चल चल आगे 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 चल, आगे चल। यार फिर पीछे करना पड़ गया, चल चल। अब आगे चलना है, अब हमने आगे चलना है। और चलते हैं, पहले वाला मिशन कंप्लीट करते हैं। ठीक है, तो आप लोगों को भी दिखाते हैं। वो तीर के निशान सामने दे रहे हैं और उनकी तरफ हमने चलना है। ठीक है, रुक जा, ज़्यादा स्पीड नहीं अच्छी होती। चल मुड़ जा, चल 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 चल, मुड़ जा मुड़ जा मुड़ जा। चल यार मुड़ भी जा अब। भाई ये बहुत बड़ा है, इसलिए इसको मोड़ने में बहुत ही दिक्कत होती है। ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता इसको मोड़ना पड़ता है और बाद में जाकर ये सीधा होता है। तो आप चेक कर सकते हो कि कितनी मुश्किल की तरह हमने इसको मोड़ा है, और मोड़कर पहले वाला मिशन हमने कंप्लीट कर लिया। तो आप चेक कर सकते हो।